था कि 27% आरक्षण लागू करना संविधान सम्मत है, बशर्ते कुल आरक्षण 50% की सीमा के अंदर हो, जुडिशियल प्रेसिडेंट्स और क्रीमी लेयर की अवधारणा के मानकों का पालन करें। अगली खबर का रुख करते हैं। जहरीले कफ सिरप से एमपी राजस्थान में 25 से ज्यादा मासूमों की मौत हो चुकी है। मध्य प्रदेश पुलिस ने श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक और जहरीले कफ सिरप कांड के मुख्य आरोपी रंगनाथन गोविंदन को गिरफ्तार कर लिया है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि WHO ने भी इस मामले में केंद्र से जवाब मांगा है। 25 से ज्यादा मासूम बच्चे अब इस दुनिया में नहीं है। वजह एक जहरीली कफ सिरप। जो कफ सिरप बच्चों को ठीक करने के लिए दिया गया, वही उनकी मौत का कारण बन गया। एनडीटीवी लगातार इस खबर पर बना हुआ है क्योंकि ये कोई छोटी बात नहीं है। इन मासूमों की मौत का जिम्मेदार कौन है, सवाल कई। सूत्रों के मुताबिक अब WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कफ सिरप से मौत के मामले में केंद्र सरकार से स्पष्टीकरण मांगा है। क्या निर्यात से पहले और बाद में गुणवत्ता जांच प्रणाली मजबूत है? मध्य प्रदेश जैसी घटनाओं को रोकने के लिए भारत ने अब तक क्या कदम उठाए हैं? भारत की फार्माकोविजिलेंस प्रणाली कितनी प्रभावी है? क्या भारत में भी संक्रमित दवाइयों की सार्वजनिक रिकॉल ड्राइव चलाई गई? WHO ने पुष्टि की है कि उसने भारतीय कंपनियों द्वारा निर्मित कम से कम 3 ओरल सिरप दवाइयों में डायथीन ग्लाइकोल यानी DEG अधिक पाया है। इसके अलावा इथाइल ग्लाइकॉन की भी मात्रा अधिक पाई गई। CDSCO ने 8 अक्टूबर को अपनी प्रतिक्रिया में प्रभावित बच्चों द्वारा सेवन किए गए 3 ओरल सिरप के नमूने में DEG की उपस्थिति की पुष्टि कर दी। ओरल सिरप के नमूने में DEG कोल्ड्रेफ में 48.6%, रेस्पिरेट्रियर में 1.342%, रिलाइफ में 0.616%। CDSCO ने दूषित उत्पादकों को वापस मांग लिया है और पहचानी गई कंपनियों की मैन्युफैक्चरिंग को निलंबित कर दिया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन को यह भी सूचित किया गया कि भारत से कोई भी दूषित दवा निर्यात नहीं की गई। वहीं मध्य प्रदेश पुलिस ने आधी रात चले ऑपरेशन के बाद श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक और जहरीली कफ सिरप कांड के मुख्य आरोपी रंगनाथ गोविंदन को गिरफ्तार कर लिया है। रंगनाथ, जो घटना के बाद से अपनी पत्नी के साथ फरार था, उसे बुधवार तड़के लगभग 1:30 बजे चेन्नई से गिरफ्तार किया गया। सटीक इनपुट्स पर कार्रवाई करते हुए SDOP परासिया के नेतृत्व में मध्य प्रदेश पुलिस की एक विशेष टीम 5 अक्टूबर को चेन्नई पहुंची थी। FIR दर्ज होने के अगले ही दिन रंगनाथन पर गैर इरादतन हत्या की धाराएं भी लगाई गई। वहीं स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल से जब NDTV ने सवाल किया तो उन्होंने इस पर कुछ भी जवाब देने से इनकार कर दिया। इसको नीचे करिए। Ma'am, 20 lives have been lost. One word on the deaths regarding the cough syrups, ma'am. तमिलनाडु के कांचीपुरम स्थित श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित कफ सिरप कोल्ड्रिफ मध्य प्रदेश और राजस्थान में 20 से ज्यादा बच्चों की मौत का कारण बना है। तमिलनाडु, केरल, मध्य प्रदेश, पंजाब और अरुणाचल प्रदेश सहित कई राज्यों ने कोल्ड्रिफ कफ सिरप की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया। तेलंगाना, कर्नाटक और महाराष्ट्र जैसे अन्य राज्यों ने भी अलर्ट जारी किया है। ब्यूरो रिपोर्ट, NDTV, इंडिया।